तो द टाइटल ऑफ द पोएम इज टाइम टू बी ब्लेम्ड. इट इज वेस्टेड एंड पास्ड, नाइदर हेल्प नॉर स्लैप्ड, नॉट इवन वेटेड मिड द लाइफ फेडेड. नाउ द टाइम कान बी चेंज्ड, इट्स यूजलेस टू रीग्रेट एंड अनोइंग, डिफीटेड इवन द किंग. बट वंस द टाइम वॉज डिसरिस्पेक्टेड, नाउ माई फीलिंग्स आर रैप्ड. बट द टाइम वॉज नॉट एज वी मेड, इट गेव पीपल इनफ चांस. आई फेल्ड एवरीथिंग आई लूज बिकॉज ऑफ टाइम, एंड दैट इज वॉट बिकम द रियल क्राइम. फॉर माई ईगो एंड माई डाउनफॉल, आई वॉज ओनली रिस्पॉन्सिबल नॉट द टाइम. इज द सिचुएशन मेड इट वर्स बाई मेकिंग मी इरिस्पॉन्सिबल एंड केयरलेस, और द टाइम केयर मी मोर बाई टेकिंग मी टू द आउट ऑफ द सोर फ्रॉम द मिडल ऑफ द सी. इट वॉज माई फॉल्ट फॉर फ्लिप, ब्लेम द टाइम नॉट फेस द रियालिटी. बट हैज द टाइम रियली गॉन, दिस क्वेश्चन नेवर लीव्स मी अलोन. तो ये एक हिंदी पोएट्री है. कई बार जब मैं ज़िंदगी में पीछे मुड़कर देखता हूँ तो सोचता हूँ मैंने क्या पाया, क्या खोया. मैं सोचता हूँ किन किन चीज़ों को बेहतर कर सकता था, किन रास्तों को छोड़कर आगे बढ़ सकता था, किन्हें ज़्यादा अहमियत देनी है और किन की बातों पर ज़्यादा ध्यान नहीं देनी ये समझ आता. किन्हें नहीं दे, कौन कितना प्यार करता है, कौन कितना इस्तेमाल, ये जान जाता. हर एक एहसासों को, हर एक लम्हों को खुलकर जी पाता. कई बार जब मैं ज़िंदगी में पीछे मुड़कर देखता तो हमेशा खुद को बेहतर पाता. वक्त बेहतर होती है या मेरी हालात, बस ये समझ नहीं आता. पर जो भी हो, फिर अपने कामों में जैसे तैसे खुद को मगन कर लेता हूँ, बगैर बिना जाने कि क्या होगा, कैसे होगा, कब मिलेगा, क्या मिलेगा. फिर भी एक बेहतर कल की तलाश में सब कुछ भूल कर आगे बढ़ने की कोशिश करने लगता हूँ. मैंने किसी को बताया नहीं है, पर मेरी भी ना ज़िंदगी से थोड़ी शिकायतें हैं. नहीं, मैं कोई प्यार में हारा टूटा आशिक नहीं हूँ, ना ही कोई हारा बेसहारा मुसाफिर हूँ. हाँ, पर मेरे भी कुछ हिस्से में कुछ दुख है, कुछ अनसुने किस्से हैं, तो मैं भी उन्हें बिना बयां किए कैसे रखूँ खुद को. ऐ ज़िंदगी, हाँ मानता हूँ शुक्रगुजार हूँ मैं तेरा. ऐ ज़िंदगी, हाँ मानता हूँ शुक्रगुजार हूँ मैं तेरा, कर्ज़दार हूँ मैं तेरा. पर इसका मतलब ये नहीं तू हर बार मेरा दिल तोड़ेगा, हर बार तू मुझे एक रास्ते पे अकेला छोड़ जाएगा. दिल तोड़ने वाला भी तू है और दिल जोड़ने वाला भी तू है, राह दिखाने वाला भी तू है और हाथ छोड़ने वाला भी तू है. गम देने वाला भी तू है और उन पे मलहम लगाने वाला भी तू ही है. तो फिर चाहता क्या है तू मुझसे, क्योंकि बंदिशें भी तू ही लाता है मेरी ज़िंदगी में, और फिर तू ही कुछ साजिशें कर उन्हें तोड़ने को कहता है. तुझे पता है मैं अकेले नहीं रह सकता, तुझे पता है मैं अकेले नहीं रह सकता, फिर भी तू मुझे अंधेरों की तरफ ले जाता है. तुझे पता है मेरे चाहने वाले पहले से ही कम हैं, फिर भी तू मुझे उनसे दूर करना चाहता है. तू चाहता है मैं लड़ूं, तू चाहता है मैं हारूं, तू चाहता है मैं गिरूं, तू चाहता है मैं उठूं. तू पहले सपने दिखाता है, फिर उन सब पूरे करने के वक्त उनसे मुँह फेर लेता है. दूसरों की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहता है, पर जब मुझे ज़रूरत पड़ती है तो भूल जाता है. अब तो मुझे लगता है कि दूसरों की तरह अब तुम भी मुझे नज़रअंदाज करते हो, या फिर शायद मुझे समझना ही नहीं चाहते हो. हाँ, मेरे सुख दुख में हमेशा साथ देते हो, पर आखिर वो मेरे हिस्से के तो है. पता है, अब ना तुम में और आईने में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है, या कहो तुमसे अच्छी तो मेरी परछाई है. कम से कम अंधेरे में तो मेरे साथ देती है वो. तुम तो बस अपनी मर्जी से चलते हो, क्योंकि तुम्हें पता है मैं जब से हूँ तुम्हारा ही गुलाम हूँ. तुम तो अपनी मर्जी से चलते हो, क्योंकि तुम्हें पता है मैं जब से हूँ तुम्हारा ही गुलाम हूँ. जब तक हूँ तेरा ही कर्ज़दार हूँ, जब तक हूँ तेरा ही कर्ज़दार हूँ. तो एक शायरी से इसे ख़त्म करना चाहूँगा. अब कुछ खास प्यार नहीं है मुझे प्यार से, अब कुछ खास प्यार नहीं है मुझे प्यार से, क्योंकि ना प्यार सामने वाले से कभी मिला, और जो खुद किया वो मुकम्मल ही नहीं हुआ. अब कुछ खास प्यार नहीं है मुझे प्यार से, ना प्यार सामने वाले से कभी मिला, और जो खुद किया वो मुकम्मल ही नहीं हुआ. दिल तोड़ना वो अलग बात है, दिल तोड़ना वो अलग बात है, और दिल लगा कर तोड़ना वो गलत बात है. थैंक यू.